गाइस वी आर कमिंग मशहूर दुकान नानू की, हम आपको दिखाते हैं। ये रही हमारे गांव की सबसे बेस्ट दुकान जो है नानू की। यहाँ समोसा छोले मिलते हैं। ले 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 नानू बना सो गाइस समोसे छोले ये साला हरदम करते रहता है। ये बड़ा वो क्या। सो गाइस ये हमारे संजय भाई हैं। सो गाइस हम जा रहे हैं पेट्रोल लेने। टडिंग टडिंग। सो गाइस पेट्रोल के लिए आ चुके हैं और यहाँ पे बोतलों में पेट्रोल मिलता है 50 रुपये का आधा लीटर, 55 रुपये का आधा लीटर। भाई फोन पे कर रहा है ये उल्टा नहीं है। क्योंकि हमने गाइस अगर जो है गाड़ी नहीं बनी तो इसी पकड़ मारेंगे। क्या है सो गाइस हम लोग अब दोपहर में आए हैं 4 बजे और अब जाके देखते हैं गाड़ी का क्या हाल है। उसके बाद आपको बताते हैं होता है क्या। ऐसे देखो हम लोग बाइक लेने जा रहे हैं तो बाइक ड्राइविंग करते हुए फुल स्पीड। हमारे साथ में 2 लड़के और मिल गए हैं, रास्ते में पिछड़े हुए थे। बाइक हम पहुँचने वाले हैं मार्केट। यहाँ हमारी बाइक है, बहुत काफी लंबा है। भाई हेलमेट नहीं पहन रखा तुमने, रूल तोड़ रहे हैं सर। रूल तोड़ रहे हो तुम भाई। और बताओ तुम लोग सीट बेल्ट भी नहीं लगाए। इस गाड़ी तो बन गई है बट ये इसका जो है थोड़ा खड़खड़ कर रहा है डिस्क ब्रेक। अबे इसका कोई तो सॉल्यूशन होगा। तो गाइस गाड़ी हो चुकी है तैयार और हम लोग निकल कर रहे हैं। सर चालू कर भाई। गाइस गाड़ी हो चुकी चालू और निकलते हैं। देखो हमें पता नहीं क्या क्या खाने आ गए हैं। कहाँ जा रहा है अब चलिए। तो गाइस देखिए ये चाउमीन फ्रॉम सुंदरम दुबे फ्रॉम गोपीनाथपुर। गाइस ये आ गई हमारी चाट। टनिंग टनिंग।